अभी हमारे बेटे की तबीयत खराब है, ये थोड़ा सुस्त हो गया, इससे सर्दी खांसी है। हमने हाथ में भी मोजे अच्छे से पहना के रखे, इसको पूरा अच्छे से कवर करके रखे। हजमा पिलाएंगे। चलिए देखते हैं कि गुड़ हजमा किस प्रकार से बनाना है। और बच्चे को यदि बारिश के मौसम में, ठंड के मौसम में सर्दी खांसी हो रही है तो फुल कपड़े आपको पहना के रखना है। टोपे मोजे, हाथ के मोजे और सब कंप्लीट करके बच्चे को रखना है ताकि हवा न लगे। और याद रखिए थोड़ा फैन ऑन रखना है, कम स्पीड में, नहीं तो बच्चे को सफोकेशन हो जाएगा। तो मैं बता रही हूँ, इससे 2 मिनट में ही सर्दी खांसी, बेबी का कफ दूर हो जाएगा। तो क्या करना है, हमने यह अजवाइन लिए हैं और यह अजवाइन लिए हैं। ये जो है हमने इसको बॉईल कर लिए, इसमें अजवाइन और गुड़ था और हमने इस टाइप का यह लिक्विड फॉर्म में बना लिए हैं। अजवाइन को 1 कप पानी में गुड़ और अजवाइन को बॉईल कर लीजिए, लेकिन जो अजवाइन होती है वह सीखी हुई होनी चाहिए। अजवाइन को अच्छे से सेक ले, थोड़ा गुड़ और थोड़ा अजवाइन डाल के 1 कप पानी को आधे कप कर लीजिए और बच्चे को 2 चम्मच सुबह और 2 चम्मच शाम को दीजिए। इससे क्या होगा, 2 मिनट में ही बच्चों का जो कफ है, सीने में जमा और सांस लेने में दिक्कत हो रही है और खर की आवाज आ रही है और बच्चे को सर्दी खांसी हो गई है, तो यह दूर हो जाएगा। तो यह फार्मूला आप आजमा के देखिए, यह मेरे दादी का ही फार्मूला है। अजवाइन और गुड़ जब मिलाते हैं और उसको बॉईल करते हैं तो गुड़ हजमा बोला जाता है, उसे गुड़ हजमा बोला जाता है। यह गर्म होता है, इसकी तासीर गर्म होती है, तो बच्चे को इजीली वो जो सर्दी खांसी हो रही है वह दूर हो जाती है। और सर्दी खांसी हो गई है तो आपको इस पे ही डिपेंड नहीं रहना है। अगर से इससे ठीक नहीं हो रही तो आपको डॉक्टर के पास जाना है। तो क्या हुआ कि हमको भी डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब करके दिया है, ये आस्थोकाइंड है, डॉक्टर ने ही दिया है। आस्थोकाइंड दिन में 2 बार दे रहे हैं। और ये नोजल ड्रॉप है, ये नोजल ड्रॉप है, इसको भी दिन में 2 बार नाक में स्प्रे करना है। याद रखिए कि बच्चों को लिटा के स्प्रे नहीं करना है, जब बच्चा सीधा बैठा है तो ही नोजल स्प्रे का यूज करना है। पर आपको जो डॉक्टर एडवाइस दे, मेडिसिन बच्चे को देना है। तो ये हमने गुड़ हजमा बना लिया और यह दवाई है। छान के बाटल में रख लेना है और बच्चे को 2 चम्मच करीब आपको पिलाना है। 10 ml इतना आपको बच्चे को पिलाना है। हमारे क्षेत्र में इसको गुड़ हजमा बोला जाता है, मालवा के क्षेत्र में आप बताइए कि आपके क्षेत्र में क्या बोला जाता है।